औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं प्रोफेसर डॉक्टर अकबर अली अपने होम्योपैथिक चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। आप उम्मीद है सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहता हूं। आज की हमारी अहम मेडिसिन है स्पोंजियोटोस्टा, जो कि ये समुद्री घोंघे से तैयार की जाती है। और याद रखें कि ये इंतहाई इम्पोर्टेंट मेडिसिन है सांस के तमाम अज़ा के लिए। सबसे ज़्यादा दुआ असर जो है दुआ का जिस चीज़ पर असर है वो लाते तनफ़्फ़ुस पर है। इसके अलावा दिल की तकलीफ़ और टीबी में मुफीद है। सांस के तमाम रास्ते में खुश्की हो जाती है और आवाज़ बिगड़ जाती है। आप मज़ीद अलामात से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकन को दबा दें ताकि आने वाली वीडियो जो हैं आपको मिलती रहें और आपके इल्म में इजाफ़ा हो। और आइए अब मज़ीद अलामात की तरफ आते हैं। और नरखरा खुश्क, जलन और सुकड़ा हुआ होता है। खुश्क खांसी भौंकने वाली और क्रॉप खांसी में मुफीद है। और याद रखें कि नरखरा जो है वो छुआ जाए तो बर्दाश्त नहीं करता है। नरखरा इतना पुरदर्द होता है। क्रॉप खांसी जो सांस और अंदर खींचने और आधी रात से कबल बढ़ती है, ये सांस छोटा दिक्कत से आता है। और याद रखें कि इस में मरीज़ जो है लगातार हाँफता रहता है खांसी की बना पे। और नरखरे में डाट का एहसास होता है, जैसे कोई चीज़ जो है वो गले को बंद किए हुए है, ऐसा महसूस होता है। और खांसी खाने पीने से बढ़ जाती है। नाजरीन, बिलखसूस गर्म मशरूब पीने से खांसी जो सीने की गहराई से उठती हुई महसूस होती है और जैसे सीना खंचा चला जा रहा है और इतना दर्द कर रहा है कि अभी फट जाएगा। बमुश्किल जो है बोल पाता है मरीज़। और सांस की नालियों के नज़ला में इंतहाई मुफीद मेडिसिन है। नरखरे की टीबी में मुफीद है। गिल्लड़ और दम घुटने के दौरे पड़ते हैं इस मेडिसिन में। और दमा की खरखराहट वाली खांसी में मुफीद है, जो सद हवा से बढ़ती है और साथ बकसरत बलगम का अखराज होता है। सीने में घुटन और यकायक कमज़ोरी आती है। तेज़ और शदीद धड़कन साथ तंगी तनफ़्फ़ुस जो है वो बहुत शदीद होता है। और आदमी तन कर बैठने से आराम महसूस करता है और आधी रात के बाद यकदम जाग जाता है। और दर्द होता है तो दम घुटता हुआ महसूस होता है। चेहरा तमतमा जाता है। गर्म अपने आप को खुद को गर्म महसूस करता है और मौत का खौफ जो है मरीज़ पर जारी हो जाता है। दिल के जो कुआड़ों की नाहलियत में कारगर मेडिसिन है ये। और इसके अलावा दिल का दर्द, बेहोशी, फ़िक्रमंदी का रुझान जो है बहुत शदीद होता है इसमें। और इसके अलावा अब बिलखसूस दायां हिस्सा और साथ जो है वो दमा की अलामात, ज़बरदस्त भूख, तंग कपड़े बर्दाश्त नहीं होते। हैज़ से कबल तकोनिया हड्डी में दर्द होता है। भूख बढ़ जाती है, धड़कन होती है और धड़कन तेज़ हो जाती है। हैज़ के दिनों में दम घुटने के दौरे पड़ते हैं और मरीज़ जाग जाता है। हैज़ के दर्द के साथ और दमा की शिकायत खौफ के साथ उस पर तारी होती है और दमा की कैफियत होती है और महसूस करता है कि दम घुट जाएगा और यहीं पे उसका इख्तिताम हो जाएगा।
اور تکلیف شدید قسم کی ہوتی ہے، تکلیف کی شدت کی بنا پر وہ جاگ اٹھتا ہے، نیند سے بیدار ہو جاتا ہے اور تکلیف کی شدت میں سو نہیں سکتا۔ اور اس کا موازنہ جو ہے ایکونائٹ کے ساتھ کروایا جاتا ہے، ہیپر سلفر سے کروایا جاتا ہے، اور اس کے بعد لیکسس جو ہے اس سے کروایا جاتا ہے، مرکیورس جو ہے اس سے بھی کروایا جاتا ہے، آئوڈیم سے بھی کروایا جاتا ہے۔ اور اس کی خوراک جو ہے، اب اس کی پوٹینسی کی طرف آتے ہیں، پوٹینسی کس مقدار میں ہمیں استعمال کرنی چاہیے۔ اس کی پوٹینسی جو ہے 2x کے اندر صفوف میں آپ استعمال کر سکتے ہیں، صفوف کی صورت میں، یا کہ 2CH پوٹینسی جو ہے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ ڈیلوشن میں آپ اس کی پوٹینسی جو ہے 30 کے اندر تین بوند جو ہے صبح کے وقت، 3 بوند دوپہر کے وقت، 3 بوند جو ہے شام کے وقت استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ اگر آپ یہ 30 کی پوٹینسی میں استعمال نہیں کرتے اور کر سکتے تو آپ 200 کی پوٹینسی کے اندر دن میں ایک بار جو ہے 3 بوند اپنی زبان پر ٹپکا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پانی میں بھی استعمال، چمچہ بھر پانی جو ہے، یعنی کہ تھوڑے سے پانی کے اندر آپ 3 بوند ڈال لیں، اس کو استعمال کریں اور یہ بہتر رزلٹس نکلیں گے۔ آپ اس دوائی کا جو ہے استعمال 15 دن جاری رکھیں۔ یہ تھی ہماری میڈیسن سپنجیا ٹوسٹا، اور اسی کے ساتھ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ آگے دیکھیں۔